नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ग्लेनमार्क कंपनी के इस शानदार सिरप के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम है एस्कोडेक्स DX सिरप। एस्कोडेक्स DX सिरप का नाम आपने पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने ये वीडियो बनाई है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या, बलगम की समस्या, ये सारी समस्याएं रहती हैं। तो अगर आप लोग भी इन सारी समस्याओं से पीड़ित हैं तो हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप लोग इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले सकें, जान सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, ये सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब दोस्तों, जानेंगे इसके होने वाले फ़ायदों के बारे में, क्या क्या आपको इसका बेनिफिट मिल सकता है इसके बारे में। तो बहुत सारे लोगों को सूखी खांसी की समस्या रहती है, सारी रात खांसते हुए निकल जाती है। खांसी की वजह से वो लोग सो भी नहीं पाते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे लोगों को कफ कंजक्शन की समस्या रहती है चेस्ट के अंदर। वहाँ पर भी आप लोग इस सिरप का, इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें भी आपको ये मेडिसिन बहुत ही अधिक फ़ायदा देगी। अगर आपको जुकाम की समस्या, गले में दर्द की समस्या है, तो वहाँ पर भी आप लोग इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। गले में खराश है, वहाँ पर भी आप लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। गले की खराश के लिए ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन डला हुआ है हाइड्रोब्रोमाइड के साथ 5 मिलीग्राम में। एमोनियम क्लोराइड पड़ा हुआ है 50 मिलीग्राम में। इसके अलावा ब्रोमेक्जिम हाइड्रोक्लोराइड के साथ पड़ा हुआ है 4 मिलीग्राम में। मेंथोल भी बेस है ये इसका, मेंथोल बेस में ये आपको मिल जाएगी। दोस्तों, अब हम लोग बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 60 रुपीज़ यानी कि 60 रुपये में आपको ये 100 ml की बोतल मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। अगर आप एक्सपायर हुई मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो वो मेडिसिन आपको फ़ायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकती है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। दोस्तों, बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो दोस्तों, इस मेडिसिन का इस्तेमाल आपको 2 चम्मच सुबह, 2 शाम या फिर अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार इसका सेवन करना है। आपको गर्म पानी के साथ इसका अगर आप सेवन करते हैं तो आपको इस मेडिसिन का बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा। अब दोस्तों, बात करेंगे इस मेडिसिन से होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप इस मेडिसिन का ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो कपकपी होना, शरीर का कांपना या फिर एसिडिटी की समस्या होना, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, अब बात करेंगे इसके साथ क्या क्या आपको परहेज़ करना है, किस किस चीज़ का सेवन आपको नहीं करना है। तो ठंडे पानी का आपको सेवन नहीं करना है बिल्कुल भी, एक तो, और दूसरा दोस्तों, खट्टी चीज़ कोई भी, आपको तली चीज़ कोई भी नहीं खानी है। दही, लस्सी, चावल, ये बिल्कुल आपको बंद करने हैं। 3 से 4 दिन आपको इस दवाई का सेवन करना है अगर आप बिल्कुल ठीक होना चाहते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से अगर आप लोग इस मेडिसिन का सेवन करते हैं तो आपको इस मेडिसिन का बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही बेहतरीन आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साइड में जो बेल आइकन, जो घंटे का निशान है, उस पर ज़रूर क्लिक कर लें, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप लोग उसका सबसे पहले फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।